ये किसान गलती से कचरे में हरा डायमंड डालकर फेंक देता है। फिर ट्रक वाला सारा कचरा एक मैदान में फेंक देता है। गाय घास खाते खाते डायमंड से भरा प्लास्टिक खा जाती है। डायमंड खोने के बाद किसान बहुत रोने लगता है। तभी यह गाय उसके घर के सामने से जा रही थी। पेट में डायमंड चमकता देख किसान गाय पर गुस्सा हो जाता है। बदमाश किसान गाय के पेट से डायमंड निकालना चाहता था। आखिरकार जिद्दी किसान उस गाय को पकड़ लेता है, उसे अस्पताल ले जाकर ऑपरेशन करवा देता है। जिद्दी किसान डायमंड के चक्कर में गाय को जख्मी कर देता है। बेचारी गाय को ठीक होने के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब